हेलो दोस्तों, आप सभी कैसे हो। मैं फिर से एक मैसी BS सोनाल का BS न्यू हॉलैंड की पावर देखना चाहता हूँ कि किसमें ज़्यादा पावरफुल है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जब तक के लिए आप लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें। तीनों ट्रैक्टर बराबरी से शुरू हो चुके हैं। हम इसमें देखना ये है कि कौन सा पावरफुल है। जहाँ तक आप देख सकते हो यहाँ पर मैसी अभी तक आगे है, जो कि दोनों ट्रैक्टर पीछे लेकर चुके हैं। सोनाल का भी न्यू हॉलैंड और मैसी भी पावरफुल है, इतना भी छोटा नहीं है। आप कमेंट में जरूर बताएं आपके घर पर कौन सा ट्रैक्टर है। जी हाँ दोस्तों, अभी हम देखने जा रहे हैं क्या होता है। मैसी अभी तक आगे ही है और ये देख सकते हैं आप न्यू हॉलैंड भी पीछे आ रहा है, पर कोई बात नहीं दोस्तों, जब तक कि लाइक एंड सब्सक्राइब कर